Hey guys, good afternoon. So in this particular workshop, I'm going to be talking about the Q1 FY22 update of DMart. Okay, so let's understand this business segment of DMart. There are three basic segments. One is food, the second is non-food, and the third is the apparel and merchandise segment. So what is food? Food is basically, like, I think many of you guys would have gone to DMarts, right? Grocery items, right? Dairy items, like cream items, biscuits, and everything that you can think of, right? You get that in DMart. Second is the non-food category items, like the non-food FMCG items, like toiletry. Then you have home care products and the personal care products, right? Cream ho gaya, gel ho gaya. Name the personal care product or home care product, you get that in DMart. And the third segment is the apparel segment, right? Jahan pe kapde wapde, baniyan, phir uske baad shirts, t-shirts, right? Ye sab bante hain. And of course, when you look at the apparel segment, they make apparels for men, women, and kids, right? Aur unka alag alag sa segment hota hai. Now, here is one thing I would like you to understand is ke, like, this is a very low margin business, correct? Because grocery bech ke, how can you have a high margin business, correct? So, but then that is the thing, right? Now, let's understand the segregation. So, the apparel segment and the merchandise segment contributes to 23% of their total revenue, okay? And the other two segments, which is the grocery segment as well as the non-food FMCG space, that's the toiletry and home care, contributes to the remaining 77% of the segment. Now, this part of 77 is a low margin part, okay? Whereas the apparel segment is a higher margin segment, right? So you tell me logically, before I tell you the numbers on a YOY basis and all, when do you think margins go down? Margins go down when the apparel segments don't do good, correct? Because then, of course, like, even if you have a higher top line growth, but then your bottom line will not grow at that pace, correct? Why? Because if your apparel segment and margin and your merchandise segment did not do good, because wo to high margin wala products hai, correct? So DMart ka yahi hua hai. Agar aap unka YOY numbers dekhoge, to aap dekhoge ke, like, sales are up 18% on a YOY basis. To acha lag raha hai sales. Lekin agar aap profit after tax dekhoge, they only went up 2% on a YOY basis. Why 18 and why yahan pe 2? So there is no operating leverage in the business, right? Operating leverage tab hota hai when PAT growth is more than sales growth, correct? But yahan pe PAT growth is 2% and sales growth is 18%. Iska clearly ek hi matlab hota hai ke DMart mein और उनका अगर आप रिजल्ट पढ़ोगे तो उनका सीईओ ने यही बोला है कि द अपैरल सेगमेंट हैजंट डन वेल, राइट? सो जो हाई मार्जिन वाला सेगमेंट है, व्हेन दे डोंट डू गुड, द ऑपरेटिंग मार्जिन्स ऑफ द कंपनी गो डाउन. सो हाउ डू यू नो द ऑपरेटिंग मार्जिन्स? यू कैन ऑलवेज कैलकुलेट पैट मार्जिन. सो द पैट मार्जिन फॉर Q1 FY24 इज 5.5%, 5.5%, ठीक है? एंड इफ यू लुक एट दैट सेम Q1 FY23, लाइक YOY देखोगे, सो द नंबर वाज 6.3%. सो 6.3% से 5.5% हो गया. सो अगर आपका टॉप लाइन बढ़ा लेकिन आपका मार्जिन कॉन्ट्रैक्ट हुआ, तो शेयर होल्डर के लिए वो अच्छी न्यूज नहीं है. बट अगेन हैविंग सेड दैट, अगर हमने देखा होगा कि राइट, डीमार्ट ऑल्सो सफर्ड बिकॉज ऑफ द रॉ मटेरियल इन्फ्लेशन, प्राइसेस गोइंग अप, एंड द अपैरल सेगमेंट इन द मास सेगमेंट एक्चुअली सफर्ड अ लॉट देन लेट्स से द अपैरल्स ऑफ ट्रेंड, जो कि प्रीमियम अपैरल्स बेचता था, उनको उतना प्रॉब्लम नहीं हुआ. लाइक ज़ारा का रेवेन्यूज आर एकदम छप्पर फाड़ के पैसा बना रहे, जबकि डीमार्ट के अपैरल्स में प्रॉब्लम हुआ था. इट शोज दैट द इकोनॉमी का जो के शेप का रिकवरी का बात चल रहा था, राइट? सो इन्फ्लेशन हमेशा लोअर साइड ऑफ द लोअर स्टेट ऑफ द इकोनॉमी को ज्यादा इफेक्ट करते हैं. सो डीमार्ट का जो अपैरल सेगमेंट है, वो तो ऑफकोर्स लोअर स्टेट ऑफ द इकोनॉमी को ही मतलब केटर करता है, मोर देन से फॉर एग्जाम्पल द प्रीमियम ब्रांड्स लाइक एडिडास एंड ज़ारा. सो और तो कुछ है नहीं, राइट? एक और चीज पॉइंट है कि लाइक हमें आगे का ग्रोथ देखना है, राइट? एंड से फॉर एग्जाम्पल द स्टॉक आपका उसी रेट से बढ़ेगा जिस पेस से आपका ग्रो करेगा एक कंपनी. सो वन ऑफ द बेस्ट वेज टू जज द पेस एट विच डीमार्ट कैन ग्रो इज टू लुक एट द नंबर ऑफ स्टोर्स दैट दे आर ओपनिंग एवरी क्वार्टर, करेक्ट? सो इन दिस क्वार्टर डीमार्ट हैज ओपनड अ वेरी डिसअपॉइंटिंगली ओनली थ्री स्टोर्स, राइट? और उनका टोटल नंबर ऑफ स्टोर्स अभी बन गया है 327. तो अगर आप लॉजिकली सोचिए, तीन स्टोर खोला सिर्फ इन Q1 FY24, राइट? सो अगर तीन स्टोर खोलता है ऑन अ बेस ऑफ 324 से 327 के ऊपर अगर तीन स्टोर क्वार्टर में खुलता है, एंड एट दिस पेस दे विल ओपन हाउ मेनी स्टोर्स इन दिस फिस्कल? 3 into 4, और तीन क्वार्टर बचा है तो और 9 खोलेगा, तो 12 स्टोर्स. सो 12 डिवाइडेड बाय 324 इज द नंबर ऑफ स्टोर्स दैट यू हैड एट द बिगिनिंग ऑफ दिस फिस्कल. सो 12 डिवाइडेड बाय 324 इज अ मेयर 3.7%, राइट? सो अगर आपका स्टोर एक्सपेंशन रेट इज एट एन एनुअलाइज्ड लेवल ऑफ 3.7% और आपका स्टॉक आज भी पता नहीं कुछ 100-150 के पी में पड़ा है, नाउ पीपल कम एंड टेल मी कि लाइक डीमार्ट हैज अ लॉन्ग रनवे फॉर ग्रोथ. आई डोंट
डिसएग्री विद दैट, बट आपको ये देखना पड़ेगा कि आप स्टॉक मार्केट से पैसे कितने बना रहे हो. इट इज द रेट ऑफ ग्रोथ. अगर कोई कंपनी का घट जाए, सी ग्रोथ इज नॉट द इशू हियर. ग्रोथ तो सारे कंपनीज कर रहे हैं, राइट. ग्रोथ तो अगर उस तरह से देखोगे तो आपका फिक्स डिपॉजिट भी आपको 6% करके रिटर्न देता है, राइट. तो वैसे करके मत देखो कि कोई भी ग्रो कर रहा है, बस किस किस रेट से ग्रो कर रहा है. गॉट इट. तो रिलायंस भी तो ग्रो कर रहा है 6-7-5-7% से ऑन अ YOY बेसिस. तो क्या आप रिलायंस ले लोगे? द पॉइंट इज द रेट ऑफ ग्रोथ. सो एक कंपनी जितना बड़ा बनता जाता है, द बेस बिकम्स अ प्रॉब्लम. तो जितना बड़ा बेस बनेगा, उस बेस पे ग्रो करना डिफिकल्ट होता है. सो इफ यू सी डीमार्ट जिस रेट से अपना स्टोर को एक्सपैंड किया करता था पहले 20% 25% ऑन अ YOY बेसिस, अभी घट के मैंने क्या बोला, ऑन अ YOY बेसिस एनुअलाइज लेवल पे इट्स ओनली 3.5%, 3.7%. तो जिसका स्टोर एक्सपेंशन रेट इज 3.7% और उसको आप 100 PE में खरीद रहे हो, अब क्या ही होगा? आपका पैसा शायद सेफ रहे, बिकॉज एज इट इज लाइक लेंथ ऑफ ग्रोथ है डीमार्ट में, लेकिन पेस ऑफ ग्रोथ तो है ही नहीं डीमार्ट में, राइट. तो आपको अगर बड़ा पैसा बनानी है स्टॉक मार्केट में, यू कांट लुक फॉर स्टॉक्स लाइक डीमार्ट एट दिस पी. रिकमेंडेशन वगैरह है नहीं, लेना है तो लो, बट द होल पॉइंट कम्स डाउन टू दिस, राइट. आपको देखना है कौन सी कंपनी, लेट्स से कंपनी है जो 30-40% से ग्रो कर रहा है और एक कंपनी जो 3% से ग्रो कर रहा है, तो मैं तो 40 वाले में जाऊंगा ना. लेकिन डीमार्ट का पी इतना क्यों हाई है? बिकॉज सबको पता है डीमार्ट विल स्टे. 100 साल बाद भी लोग देख सकते हैं कि ग्रोसरी तो लोग बेचेंगे ही, डीमार्ट विल बी वन ऑफ द प्लेस, राइट. लेकिन उस तरीके से क्यों देखना है हमें? अगर 4-5 साल में बड़े पैसे बनाना है स्टॉक मार्केट में, तो हमें वी हैव टू चेस हाई पेस ऑफ ग्रोथ, नॉट ग्रोथ इन इटसेल्फ. ग्रोथ तो बहुत कुछ ही लोग कर रहे हैं, तो डाबर भी ग्रो करेगा, मैरिको भी ग्रो करेगा, लेकिन वो सिंगल डिजिट का, वो मतलब जो सिंगल डिजिट वॉल्यूम ग्रोथ लेके हम क्या करें, करेक्ट. सो अगर हमको बड़ा पैसा बनाना है, 20-25% पोर्टफोलियो का CAGR चाहिए, तो डीमार्ट का पोर्टफोलियो में होना थोड़ा सा डिफिकल्ट है. बट अगेन शॉर्ट टर्म में मैं कुछ नहीं बोल रहा, बट आई वुड नॉट वांट टू गो इनटू बिजनेसेस व्हिच आर ग्रोइंग स्टोर्स एट एन एनुअलाइज्ड रेट ऑफ 3.7%, ओके, एंड पे लाइक अ पी ऑफ 100 एंड ऑल दैट, जस्ट बिकॉज आई नो डीमार्ट विल बी देयर. सो दैट्स नॉट माय इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी, राइट. आई डोंट वांट टू लाइक पे anything for a company, right? No matter how great the company is and how great the management is, jitna bhi unka Radhakrishnan Damani and unka promoter group ho, I have to make money in the stock market, right? I'm not coming here for any kind of storification. So on that note, ye tha DMart ke analysis. Until next time, goodbye.